देखो इस तरह से मैं पूरा हीट कर रहा हूँ। आपको ये सारी पिनों पे देखते रहना है कि पिनें मेल्ट हुई या नहीं हुई। यहाँ पर यदि हम देखेंगे तो पिन नंबर 1 का आइडेंटिफिकेशन के लिए क्या लगा है, देखो ये एरो लगा है। अब आप देख सकते हो आईसी प्रॉपर्ली लग चुकी है। हेलो फ्रेंड्स, एके इन्फो यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज हम देखते हैं इस मदरबोर्ड में जो आईसी किस तरह से रिप्लेस करते हैं, रिमूव एंड फिक्स करते हैं, वो आज हम देखते हैं कोड टेक्निकली किस तरह से करना होता है। क्योंकि लोग बाग चेंज तो कर देते हैं लेकिन प्रॉपरली परफेक्ट नहीं आती आईसी, तो उसको हम पूरा टेक्निकल बताएंगे किस तरह से करना है। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, जो आईसी लगी है इसके ऊपर फ्लक्स पेस्ट अप्लाई करेंगे। देखो इसकी पिनें दिख रही हैं, हमने आपको क्लीन कर रखा है पहले से। अब इसमें हम क्या करेंगे, फ्लक्स पेस्ट अप्लाई करेंगे। देखो मैं इस तरह से फ्लक्स पेस्ट अप्लाई कर रहा हूँ इस पर। फ्लक्स पेस्ट अप्लाई करने के बाद जो असेंबली मशीन है इसको हम 400 के अप्रोक्सीमेटली रखेंगे। कितना रखेंगे, 400 के अप्रोक्सीमेटली। ईयर को 3 और 4 के बीच में रखेंगे, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस पर हीट करना चालू कर देता हूँ। जैसे मैंने हीट स्टार्ट की, इस पर क्या कंटिन्यूसली हीट करेंगे मूवमेंट के साथ, ठीक है ना। ऐसे चारों तरफ घुमाते रहेंगे इसको, क्योंकि एक जगह फिक्स होगी तो एक तरफ से हीट होगी, तो इसको प्रॉपरली हम हीट करेंगे। देखो इस तरह से मैं पूरा हीट कर रहा हूँ। आपको ये सारी पिनों पे देखते रहना है कि पिनें मेल्ट हुई या नहीं हुई, पिनों का शोल्डर मेल्ट हुआ या नहीं हुआ। मेल्टिंग टेम्परेचर तक आपको क्या करना है, इस तरह से आपको हीट देना है। इस पर क्या करना है, हीट देना है। फिर इसको सेक करके चेक कर लेंगे कि ये आईसी का शोल्डर मेल्ट हुआ या नहीं हुआ। देखो मैं इस तरह से देखना मैं कर रहा हूँ। आईसी को अभी हिलाया, कोई भी मूवमेंट नहीं आया, कोई भी सेक नहीं हुई आईसी। जैसे ही मैं इसको थोड़ा सा टच करता हूँ, अभी भी आईसी मूवमेंट में नहीं आई, जिसको रिफ्लो कंडीशन बोलते हैं। जैसे देखो अब हिली, अब आईसी को इसको ऊपर की तरफ उठाना है आपको, ठीक है, इस तरह से उठाना है। जब तक कि आईसी सेक नहीं करे तब उठाओगे तो आपके ट्रैक खराब होने के चांस हो जाते हैं, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। जब तक कि प्रॉपर मूवमेंट में नहीं आए, यानी सेक नहीं करे आईसी, तब तक आईसी को ऊपर नहीं उठाना है। सबसे पहले हम इसको क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। किससे क्लीन करना है, आईपी से। इसको प्रॉपरली क्लीन करेंगे क्योंकि जो पेस्ट लगा है वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, तो इसमें क्या होगा, क्लियरिटी अच्छी आएगी और आईसी भी जब लगाएंगे तो बढ़िया से काम करेगा। कई बार क्या होता है, इसके अंदर डस्ट या पेस्ट ज़्यादा होने की वजह से क्या हो जाता है, नई आईसी लगाने के बाद भी प्रॉपर काम नहीं करती है। इसलिए हम क्या करेंगे, इसको क्लीन करके बिल्कुल फिक्स करेंगे। अब देखते हैं क्लीन प्रॉपर हुआ या नहीं हुआ, देखते हैं। हाँ देखो सारी पिनें बिल्कुल, ट्रैक जितने भी हैं सब अच्छी तरह से प्रॉपरली चेक कर लेना है। क्योंकि यदि आप ये चेक नहीं करते हैं, वापस से लगाते हैं, तो प्रॉब्लम आ जाती है। यदि कोई ट्रैक में प्रॉब्लम है तो उसको हम आयरन से प्रॉपरली सही करेंगे, फिर आईसी को फिक्स करेंगे। अब मैं आईसी को क्लीन करता हूँ। सबसे पहले आईसी को क्या करेंगे, आईपी में डिप कर लेंगे और क्लॉथ से हम क्या करेंगे, इस तरह से क्लीन कर लेंगे। देखो अब मैं आईसी को भी दिखाता हूँ। आईसी देखो ये बगल में रखी है, इसी ट्रैक के बगल में रख दी है। अब देखो आपको प्रॉपरली दिख रहा है। यदि आपको कुछ दिख रहा है, जैसे कि यहाँ पर कुछ मेरे को लग रहा है कि ये ज़्यादा शोल्डर है, तो इसको हम क्लीन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं आपको इसको क्लीन करके दिखाता हूँ। या तो आप डिसोल्डिंग वायर से इसको क्लीन कर लें, या फिर आप सीधा आयरन भी कर देंगे तो भी हो जाएगा क्लीन। देखो इस तरह से मैं डिसोल्डिंग वायर से क्लीन कर दूंगा। यदि आपका डिसोल्डिंग वायर, देखो इसमें क्या है, थोड़ा सा पॉइंटेड वाला आयरन यूज कर रहे हैं, थोड़ा सा ना। अदरवाइज हम इसमें नाइफ बिट का आयरन यूज करेंगे। पहले देख लेते हैं इससे क्लीन होती है तो बेटर है, नहीं होगी तो फिर हम क्या करेंगे, नाइफ बिट का यूज करेंगे, ठीक है ना। क्योंकि ज़्यादा शोल्डर होता तो फिर नाइफ बिट का ही यूज करना पड़ता, लेकिन थोड़ा सा शोल्डर दिख रहा है तो मैं एक बार देख लेता हूँ। इस तरह से हमने क्या किया, इसको क्लीन करते हैं। यदि क्लीन नहीं होगा तो फिर हम क्या करेंगे, नाइफ बिट का यूज करेंगे, ठीक है। अब मेरे को नहीं लग रहा है क्लीन हो रहा है तो मैं नाइफ बिट का यूज करता हूँ इसमें। अब मैं देखो नाइफ बिट लगाया, अब डिसोल्डिंग वायर का यूज करके क्लीन करूँगा मैं। देखो इस तरह से हम क्या कर देंगे, क्लीन कर देंगे। जो मिडिल पॉइंट पे होता है उसमें शोल्डर ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है, वो फैलने लगता है, जिससे कि हमारी पिनें भी शॉर्ट हो सकती हैं, ठीक है। अब मैं एक बार इसको क्लीन करके देखता हूँ सही से आया या नहीं आया। क्लीन करने के बाद ही क्लियर पता चलेगा। देखो मैं क्लीन करके फिर से देखता हूँ इसमें। अभी थोड़ा सा ब्रश से क्लीन करता हूँ तो और क्लियर हो जाएगा। ये आ गया सही से। ट्रैक देखेंगे, ट्रैक कोई डिस्टर्ब तो नहीं है। ट्रैक दिखाता हूँ मैं, क्लियर है सारे ट्रैक,
कोई दिक्कत नहीं। अभी देखो इसमें क्या होता है, पिन नंबर 1 का जो ध्यान रखना है, देखो यहाँ पर देखो देखेंगे कई लोगों को पता नहीं, पीछे डॉट नहीं होता, कई बार तो डॉट होता है। यदि इसमें देखेंगे तो इंटरनली या आप देखेंगे तो यहाँ पर देखो ये कट बना है कि नहीं बना है। कहने का मतलब है कि आपके बाकी पिनों पे यहाँ कॉर्नर पे देखोगे तो यहाँ पर देखो पूरा कॉर्नर है, यहाँ पर सही है, यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर देखो हल्का सा कर्व है। इसका मतलब क्या होगा कि ये जो है पिन नंबर 1 को आइडेंटिफाई कर रहा है। इस तरफ पिन नंबर 1 होगा तो जहां आईसी लगाएंगे तो उसमें, अब देखो इसको पलट के देखते हैं तो इसमें देखो पीछे भी डॉट दिख रहा होगा, देखो ये दिख रहा है डॉट। देखो यहाँ पर जैसे ही मैंने लगाया था तो देखो यहाँ पर यदि आप देख रहे होंगे तो ये डॉट दिख रहा है, दिख रहा है। तो इस तरीके से हमको क्लियर पता चल जाता है कि पिन नंबर 1 वही है। अब हम क्या करेंगे, अब मैं क्या करता हूँ, इस मदरबोर्ड पे फोकस करता हूँ। देखो यहाँ पर लगानी है, ठीक है। यहाँ पर यदि हम देखेंगे तो पिन नंबर 1 का आइडेंटिफिकेशन के लिए क्या लगा है, देखो ये एरो लगा है, ठीक है। तो उसका पॉइंट इस एरो की तरफ होना चाहिए। अब मैं सबसे पहले तो फ्लक्स पेस्ट अप्लाई कर देता हूँ इस पर। सबसे पहले क्या करते हैं, इस पर फ्लक्स पेस्ट अप्लाई कर देंगे और फ्लक्स पेस्ट अप्लाई करने के बाद हल्का सा हीट करेंगे इसको। क्या करेंगे, क्योंकि ऐसे रखेंगे आईसी तो आईसी हिल जाएगी, ठीक है। तो हमको क्या करना है, हल्का सा मेल्ट किया पेस्ट को, फ्लक्स पेस्ट को क्या किया, मेल्ट किया। अब हम आईसी को रख सकते हैं यहाँ पर, या आप हीट देते देते रख सकते हो या पहले से रख दो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे रखना चाहते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, अलाइनमेंट में रखेंगे, ठीक है। मैं अब इस पे जैसे अलाइनमेंट में आए थोड़ा सा हीट करेंगे, फिर अलाइनमेंट प्रॉपर लेंगे इसका, ठीक है ना। अब मैंने देखो इस तरह से हमने क्या किया, हीट मारना चालू किया। जैसे हमने हीट करना चालू किया, इसको थोड़ा सा हम क्या करेंगे, सेक करते रहेंगे हल्का सा। देखो इधर आया, इस तरह से हमको क्या करना है, बिल्कुल अलाइनमेंट में लेना है, बिल्कुल सही आ जाएगा तो ये आईसी बिल्कुल परफेक्ट लग जाएगी। इस तरह से हम क्या करेंगे, हीट करेंगे इसको, देख रहे हैं, इसको थोड़ा सा सेक करते रहेंगे। तो इस तरह से हम क्या करना है, सेक करते रहना है आपको। जैसे अलाइनमेंट में आएगा बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगा। देखो इस तरह से हमने क्या किया, चारों तरफ उसमें क्या कर दिया, हीट कर दिया। और इसको सेक करके देख लेंगे हम, हल्का सा सेक करेंगे इसको। आया, देखो इस तरह से हमको क्या करना है, सेक करना है हल्का सा। इस तरह से करेंगे तो बिल्कुल परफेक्शन में, देखो अब आ गई। जब हिलाने के बाद बिल्कुल हिले वापस आ जाए तो इसका मतलब वो आईसी सही से आ गई है, ठीक है ना। अभी हिल रही थी लेकिन जैसे ही हमने, देखो यहाँ पर देखो, मैं फिर से दिखाता हूँ आपको, हल्का सा मैं टच किया, वापस वहीं पर आ गई। इसका मतलब वो पोजीशन सही पकड़ चुकी है, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, क्लीन करेंगे। क्या करेंगे, क्लीन। लेकिन क्लीन करने के लिए हमको ठंडा होने के लिए वेट करना पड़ेगा। हाँ जी, अब मैं क्या करता हूँ, कम टू दी पॉइंट, ये आईसी को ठंडा होने के लिए वेट किया मैंने। अब जैसे ये ठंडा हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसको आईपी से प्रॉपरली क्लीन कर देंगे। क्या कर देंगे, प्रॉपरली क्लीन कर देंगे। देखो बिल्कुल ठंडा हो गया। इस तरह से देखो क्लीन करते हैं। फिर आईसी की पिनों को चेक करेंगे एक बार। इसके बाद हम कॉटन क्लॉथ से प्रॉपरली क्लीन कर देंगे। अब आप देख सकते हो आईसी प्रॉपरली लग चुकी है, ओके। इस तरीके से आपको आईसी को रिमूव करके फिक्स करना है। कभी भी आप आईसी रिप्लेस करते हो तो उसमें इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। और यदि इस तरह की कोई आपको प्रॉब्लम हो रही है रिपेयरिंग से रिलेटेड तो कमेंट्स करके जरूर बताएं। दिए गए नंबर पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं। थैंक यू।